अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, की हाल चाल है? ठीक ठाक हो दोस्तों? अज असीं मौजूद हाँ भाई जाब भलवाना फिंगन। उन्होंने छत पर वैक्सीन करते रहे पे, एक एक परिंदे वैक्सीन फड़ के करते रहे पे दोस्तों। कबूतरा सारे वैक्सीन लग गई है। भाई अंदरों मैंने फड़ान डे ने, उन्होंने एक एक परिंदे भाई वैक्सीन ला के छड़ते जा रहे जी। होर भी किसी भाई ने रबता करना है ठीक है, भाई जाब ना कर सकते हैं, मेरे ना कर सकते हैं। तसल्ली बख्श माशाल्लाह काम आएगा इंशाल्लाह। ओके हो गया बस।